हेलो गाइस। आज ब्लॉग की शुरुआत होती है शाम के 6 बजे से। देखिए हमारे सेंध में आज बादल फट गया है। देखो नदी भी बहुत ज़्यादा आ गई है। अभी तो बहुत कम हो गई है। 2 घंटे ये बहुत ही ज़्यादा आ गई थी, क्योंकि उस टाइम मैंने वीडियो नहीं बनाई। उस टाइम हम खुद भी डर गए थे। हम लोगों को भी बोला गया था घर से बाहर निकलो। हम लोग साइड में चले गए थे उस टाइम इससे डबल पे आई थी। मतलब देखिए बादल फटने के कारण नुकसान भी बहुत ज़्यादा हो गया पीछे। देखिए मैं आप लोगों को भी बोलना चाहती हूँ नदी नाले से दूर रहे, क्योंकि आजकल बारिश से बादल फट रहे हैं।